محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الصدق والصفا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد سبحان الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم سبحان الله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله محترم حاضرین نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام نے جمعے کو دن کو عید فرمایا ہے یہ مومنوں کے لیے عید ہے ان آٹھ دن کے بعد جو جذبہ ملاقات کی تڑپ ہوتی ہے وہ اس ملاقات پر آ کے اطمینان پذیر ہوتی ہے اس اعتبار سے کہ یہ خوشی کی معراج ہے اس کو عید کا نام دیا گیا ہے دوسرا یہ کہ مذہبی پیشواؤں کی ڈیوٹی ہے کہ جس طرح کا سیزن ہو اس طرح کی شرعی معلومات مہیا کیے جائیں تو جس طرح ایک اچھا لائق طالب علم ہر روز لیکچر ہال میں جب بیٹھتا ہے تو امید کرتا ہے کہ میرا پروفیسر نئی معلومات مجھے فراہم کرے گا جس سے یہ نتیجہ نکلے گا جو دس منٹ پہلے میرا سٹیٹس تھا دس منٹ بعد چینج ہو جائے گا سبحان اللہ اس اعتبار سے بھی وہ خوشی کا دن ہے تو ہر جمعے پر یہ کوشش ہوتی ہے کہ کوئی بات جو موقع و محل سے تعلق رکھتی ہے اس کی تفصیلات فراہم کی جائیں تاکہ مسلمان اپنے دین کو علی وجہ البصیرت سمجھے اسے پتہ ہو جس کو میں اپنا دین کہتا ہوں اس کا جو منظر ہے وہ کیا ہے اور پس منظر کیا ہے اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے اور اس میں اس کی ریئلٹی کیا اس کی حقیقت کیا ہے یہ جس کا نام حج ہے یہ قرآن کے الفاظ ہیں الحج و اشہر و معلومات حج جو ہے وہ چند مہینے ہے سارے سال کو حج کے مہینے نہیں کہا چند مہینوں کو کہا ہے وہ کون ہے شوال ہے ذی قعدہ ہے ذی الحجہ ہے اس لیے ہمارے فقہا کا یہ فتویٰ ہے کہ ان تین مہینوں میں اگر کوئی احرام باندھے تو عین سنت ہوگا اگر ان سے پہلے باندھ لے تو مکروہ ہوگا جائز ہوگا مگر خامخواہ اپنے لیے مصیبت کھڑی کرے گا جب احرام باندھ لے گا حجامت بنانا منع ہو جائے گا اپنے بالوں کو تیل لگانا منع ہو جائے گا خوشبو لگانا منع ہو جائے گا اور سلے ہوئے کپڑے پہننا منع ہو جائے گا تو یہ ساری پابندیاں وہ اپنے اوپر پہلے سے مسلط کر لے تو اس کے لیے زندگی کے دن مشکل ہوں گے بچوں کے لیے کمائی کیسے کرے گا بیوی کے حقوق کیسے پورے کرے گا وہ
अपने कारोबार में बिजनेस में जो उसे वक्त देना चाहिए वो उससे किस तरह देगा। ये औकात ऐसे हैं कि जब वो अपने आप को तैयार करना चाहेगा तो साल भर में जो ज़रूरी काम हैं वो इन दिनों से पहले पहले कर लेगा, फिर शवाल के अय्याम में, ज़िकादा के अय्याम में किसी वक्त भी वो इहराम बांध सकता है। और उसके इहराम बांधने का जो वक्त है वो कौन सा है, जब मीकात पर जाए तो इहराम बांधे बगैर अंदर दाखिल ना हो। मीकात वो पांच चुंगियां तस्लीम कर लें जो काबे शरीफ जाते वक्त रास्ते में मुकामात आते हैं, जैसा कि इंडिया से जाने वाले या यमन से जाने वाले, हमारा रास्ता भी पाकिस्तान से जो पड़ता है हवाई जहाज़ के ज़रिए से, वो उसी रास्ते से हम लोग दाखिल होते हैं। उस पहाड़ी का नाम है यलमलम। यमन वाले भी और उस रास्ते से आने वाले जितने भी, ख़्वा वो मशरक़ बईद के रहने वाले हैं, मलेशिया के रहने वाले हैं, बर्मा के रहने वाले हैं, थाईलैंड, कम्बोडिया, हांगकांग, इन इलाकों के रहने वाले हैं, जब उस रास्ते से दाखिल होंगे तो हवाई जहाज़ वाले पहले ऐलान करेंगे कि तुम तैयारी पकड़ लो, इसलिए कि यलमलम पहाड़ी करीब आ रही है। मगर अच्छा यह है कि आदमी जहाज़ पर बैठने से पहले इहराम बांध ले, क्योंकि इहराम मीकात से दूर इहराम बांधने में हर्ज नहीं है, मगर ऐन इहराम मीकात पर आके बांधे तो फिर उसको गुसल करने का चांस नहीं है। तो गुसल करना जो है इहराम के लिए ये सुन्नत मौक़दा है, और अगर वो गुसल न कर सके तो वज़ू काफ़ी है। तो इहराम बांधना एक, जाके अराफात के मैदान में क़याम करना दो, और तवाफ़ ज़ियारत, तवाफ़ ज़ियारत उस तवाफ़ को कहते हैं जिस वक्त मुज़दलिफ़ा से बंदा आता है मीना में, आके कुर्बानी करता है, कुर्बानी करने के बाद वो तवाफ़ के लिए आता है, उस तवाफ़ का नाम हनफियों की ज़ुबान में तवाफ़ ज़ियारत है, और दूसरे आइम्मा इसको कहते हैं तवाफ़ इफ़ादा। तवाफ़ इफ़ादा और तवाफ़ ज़ियारत में लफ्ज़ों का फ़र्क है, एक ही का नाम है, हम उसको तवाफ़ ज़ियारत कहते हैं, और शाफ़ी, मालिकी, हम्बली उसको तवाफ़ इफ़ादा कहते हैं। तो ये तीन चीज़ें फ़र्ज़ हैं हज के दिन। अगर कोई इहराम बांधे बग़ैर करे तो फ़र्ज़ नहीं अदा हुआ, उसको दम देना पड़ेगा, यानी एक बकरी ज़िबा करनी पड़ेगी इस जुर्माने में कि उसने मीकात से आते वक्त इहराम क्यों नहीं बांधा। उसमें कोई हज करने के लिए जाए या कारोबार के लिए जाए या वैसे अपने अजीज़ों से मुलाकात करने के लिए जाए तो भी मीकात से इहराम बांधे बग़ैर गुजरना मकरूह तहरीमा है, और फ़र्ज का तर्क लाजिम आता है, उससे आदमी पर लाजिम आएगा कि वो बकरी की कुर्बानी दे। लेकिन वो लोग जो कसरत से आने जाने वाले मसलन ड्राइवर हैं, लकड़हारे हैं, पनिहारे हैं, पानी वानी लाने ले जाने का काम वो जल्दी से बार बार करते हैं, उनके लिए ये गुंजाइश है कि वो इहराम के बग़ैर वहाँ से गुज़र सकते हैं। ये मज़ाहिब अरबा के तकाबली मुताले में इसकी इजाज़त है, आम किताबों में इसका ज़िक्र नहीं है। इसको कसरत तिरदाद कहते हैं, आना जाना कसरत से है और उस कसरत में कमी वो नहीं कर सकते, उनके लिए ये तकलीफ़ माला युताक है, यानी ऐसा हुक्म है जिसके करने की इंसान में कुव्वत नहीं है। ऐसा काम इस्लाम में, इस्लाम ने हुक्म नहीं दिया, इसका नाम है तकलीफ़ माला युताक। ऐसे काम के करने का हुक्म देना जिसके करने की इंसान में सकत नहीं है, वो इस्लाम में वो हुक्म नहीं होता। ये जो ड्राइवर और बार बार आने जाने वाले हैं, इनके लिए बार बार इहराम बांधना और बार बार जाके तवाफ़ बैतुल्ला करना, सही सफ़ा मरवा के दरमियान करना और इहराम खोलना, ये लंबा काम बन जाता है, हर मरतबा ये मुमकिन नहीं है। ये ड्राइवरों के लिए, ये लकड़हारों के लिए और कसरत से आने जाने वालों के लिए ये गुंजाइश है। और लेकिन ये तीन फ़र्ज हैं, एक इहराम बांधना, एक मैदान अराफात में क़याम करना, और एक आकर के मीना में पहुंचने के बाद जब कुर्बानी कर चुके
तो काबा शरीफ की ज्यारत के लिए आना। ये तीन जो हैं ये फ़राइज़ हैं, उनमें सबसे ज़्यादा अहम फरीज़ा जो है वो मैदान अराफात में खड़ा होना है। क्यों भाई? आज हम जिस दौर से गुज़र रहे हैं, हमारे इस्लाम के बारे में लखों का शकों को शुबहात पैदा किए जाते हैं और मुसलमानों को रस्म परस्ती की का इल्ज़ाम दिया जाता है। बिलखसूस जो इस्लामी फ़िरके हैं बदअक़ीदा, वो कहते हैं मुसलमान बड़ा रस्म परस्त है। बस किसी बुज़ुर्ग ने कोई काम किया है ये उसको दोहराते हैं, उसकी याद को मनाते हैं, ये नहीं मनाना चाहिए। उसका सबूत आज का मौका जो है उसके सबूत फराहम करता है, जिससे ये अकीदा इस्टेब्लिश होता है कि आलुल्लाह की यादगारों को दोहराना और कायम रखना अज़किस्म इबादत है। जिस वक्त हज़रत माई हवा और जनाब आदम अलैहिस्सलाम की मुलाकात हुई, ये अराफात में हुई। अराफा वाइद है, अराफात उसकी जमा है। जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने 300 बरस के बाद अपनी अहलिया मोहतरमा को देखा तो उनकी बॉडी एक इंसान वाली, लेकिन कपड़े उतरे हुए हैं बीवी मियाँ दोनों के, और पता नहीं कि हम कौन हैं। आमने सामने जब आए तो काफ़ी मर्तबा उन्होंने पहचानने की कोशिश की। अराफा माने पहचानना, अराफात माने कई मर्तबा पहचानना। काफ़ी मर्तबा देखभाल के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम बोले कि ऐसा लगता है कि तू हवा है, क्या ये सच्चाई है? मैं ये समझने में हक़ पर जानिब हूँ। हज़रत माई सभा अर्ज़ करती हैं कि ऐ आदम, मुझे ख्याल होता कि आप आदम हैं, क्या ये सही है कि आप आदम हैं? देखें अल्लाह के प्यारे किन किन मुश्किलात से गुजरे हैं। मैं और आप हज़ारों गुनाहों के मुर्तकब हैं, अल्लाह ताला हमें माफ़ी अता फरमाए। सच्चे दिल से तौबा करते हैं, कोई गुनाह किया या नहीं किया, लेकिन बहरहाल एक दाने गंदम क्या चीज़ है? दाने गंदम खा लिया है। हुक्म ये हुआ था ला तक़रबा हाज़िहि शजरत फ़तकूना मिनज़ ज़ालिमीन। इसको कहते हैं नहीं तहरीमी, किसी काम से मना करना, ऐसा मना करना कि उसके ख़िलाफ़ करना हराम हो, उसको कहते हैं नहीं तहरीमी। ये नहीं तहरीमी थी कि करीब नहीं जाना, खाने का ज़िक्र नहीं किया, करीब जाने से ही मना किया। तो ये बिना पर एहतियात है और किसी अमर में मुबालगा है कि खाना तो बजाए खुद हमने तो करीब जाने की इजाज़त नहीं दी। तो मोहब्बत का एक उसूल है, मुनकरों से काफरों से नाराज़गी होती है, गुनहगारों से नाराज़गी होती है, यारों से इताब होता है। इताब और चीज़ है, अजाब और चीज़ है। अजाब मुनकर को या गुनहगार को होता है, इताब अपने यार को होता है, जिसको अल्लाह ताला इतनी इज़्ज़त अता फरमाई कि फ़रिश्तों ने उसके सामने सजदा किया, एक खाकी नियाद होकर आसमानी कुदसियों के लिए मस्जूद अलह बन जाए। ये बड़ा एजाज़ है, बड़ा मर्तबा है। फिर उसका पास करना इंतहाई ज़रूरी था, मगर आदम अलैहिस्सलाम से ये बात हो गई, मगर इसको आले इल्म ने आज तक गुनाह शुमार नहीं किया। कहते जिससे इस्मत अंबिया डैमेज होती है वो गुनाह है। फलम अजिद लहू अजमा, कुरान ने कहा हमने उसका इरादा नहीं पाया, उसने इरादे से ये काम नहीं किया। गैर इरादी तौर पर बीवी थी, उन्होंने कहा कि ये दाने गंदम खा ले, ये एक शरीफ इंसान है और बुज़ुर्ग नज़र आता है, शैतान ने शक्ल बुज़ुर्गों वाली बनाई। ऐसे बहुत सारे दुनिया में शैतान हैं जिन्होंने शक्लें बुज़ुर्गों वाली बनाई हैं, लेकिन काम वो कराते हैं कि जो खुदा की नाफरमानी का है। खुदा की फरमान बरदारी का हुक्म देना ये अल्लाह वालों का काम नहीं, उन्हें काम जिसका हुक्म दिया वो नाफरमानी थी। मालूम है बुज़ुर्गाना शक्ल बना के खुदा की तालीमात के ख़िलाफ़ काम करने को कहे तो वो शैतानी सूरत होती है, ज़ाहिर देखने में बुज़ुर्ग नज़र आता है। भाई साहब ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से कहा ये जिन फ्लैटों में हम रहते हैं ना, अगर ये दाने गंदम खा लें हमें कोई निकालेगा नहीं, यहीं रहेंगे,
कि हमारे ना पक्के पक्के अलर्ट हो जाएंगे। आदम अलैहिस्सलाम उनकी बातों में आके बीवी थी, आधा दाना तोड़ के भाई साहब ने खाया और आधा आदम अलैहिस्सलाम ने। तो इस मौके पर बहुत सारे लोगों ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को गुनहगार ठहराने की कोशिश की है, लेकिन आले सुन्नत वल जमात का ये एतकादी मिजाज है कि वो किसी नबी की तरफ किसी बुरी बात की निस्बत करने को हराम समझते हैं। फलम नजीद लहू अजमा, अजमो इरादा से कोई करे तो गुनहगार है, गैर इरादी तौर पर कोई बात हो जाए अन इंटेंशनली तो फिर वो गुनहगार नहीं ठहरता। तो आदम अलैहिस्सलाम को वहाँ से निकाला, ज़रा देखें नबी पाक अलैहिस्सलाम के वसीला जलीला की अजमतों को भांपें, देखें हम एक एक दिन में लाख लाख गुनाह कर देते हैं, हमारे कपड़े कोई नहीं उतारता, हमें घर से कोई नहीं निकालता, बीवी में सेपरेशन नहीं होती, अल्लाह ताला ने कपड़े उतार लिए जन्नती और बीवी में हमें सेपरेशन कर दी, मकान से निकाल दिया कि जो हमने छोड़ा था, हमने वादा किया था ये तेरे लिए है, फदखुलुल जन्नता वकुला मिन खैर शैतुमा, दाखिल जन्नत में दाखिल हो जाओ जहाँ से दिल तुम्हारा चाहता है खाओ। तो तुमने एक मखलूक के कहने पर दाना गंदम खा ली जिसे हमने ख़ास तौर पर मना किया था, तो अब घर से निकाल दिया, आसमान से उतार दिया, बीवी जद्दे में और मियाँ जो है वो हजरत कोलंबो के इलाके में, उस पहाड़ का नाम है एडम माउंटेन। मेरे एक मुरीद साथी हैं शुएब नाम है उनका, और वो हांगकांग में होते हैं, वो जेम्स का काम करते हैं कीमती पत्थरों का। उनके पास एक फिरोज़ा था जो कि 1.5-2 मन के वज़न का होगा, वो कहते हैं कि कई अरब डॉलर मुझे दे चुके हैं। मैंने कहा ये नहीं देता, मैंने कहा इसमें क्या खूबी है, उन्होंने कहा ये एडम माउंटेन से निकला हुआ है, यानी अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को नाराज़ होकर के एक पहाड़ पर उतारा। लेकिन अगर कभी आप जाएं वहाँ का मौसम देखें, फल फूल देखें, सब्ज़ा देखें, पहाड़ देखें, आपको मज़ा आ जाए, आप कहें ये दूसरे दर्जे की जन्नत है। यानी जिस वक्त अच्छे लोगों को जेल में भेजा जाता है उनको बी क्लास दी जाती है, रब्बे करीम ने नाराज़ होकर जन्नत से निकाल के भी उनको बी क्लास दी, और जिस पहाड़ पर उन्होंने पाँव रखे उसमें वो कीमती पत्थर पैदा किए जो पूरी दुनिया में इतना कीमती पत्थर कहीं नहीं है। उस पहाड़ की और कोई खसूसियत स्वाइज के कि जब जन्नत से उतरे तो पहली मरतबा कदम उस पर रखा। भाई साहब जद्दे में थी और आदम अलैहिस्सलाम वहाँ कोलंबो में थे, अब दोनों में मुलाकात न हो सकी। आखिर 300 बरस तौबा करने के बाद मुलाकात हुई, पहली मरतबा तो अराफात में हुई, देखकर कुछ उनसियत महसूस की, तो बहुत सहमी सहमी अदाओं से एक दूसरे से पूछा, क्या तुम हव्वा तो नहीं हो, क्या आप आदम तो नहीं हैं, अलैहिमुस्सलात वस्सलाम, तमाम इंसानियत की माँ, तमाम इंसानियत का बाप, एक दाने गंदम की बुनियाद पर मारा मारा फिरा, हम कितनी बुराइयाँ करते हैं, ना हमें घर से निकाला जाता है, ना हमें हमारे कपड़े उतारे जाते हैं, ना बीवी में सेपरेशन होती है, ये किसका ज़रिया है, ये सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम का करम है। मा कान अल्लाह लियुअज़्ज़िबहुम वअन्त फ़ीहिम, प्यारे अल्लाह ऐसी हालत में नहीं है, अल्लाह कभी ऐसा नहीं करेगा कि तू भी उनमें मौजूद हो उन पर अजाब नाजिल कर दे, करे कहर दी नज़र जे रब सोना, अगू शर्म रोज़े वल्लू आमदी है। सरकार का गुंबद खजरा इंसानियत की पनाह की वजह है। ये जो बाज़ फ्लड वगैरह आते हैं इनको अजाब नहीं आप कह सकते हैं, उस अजाब से अमान दी गई है जिसको अजाब इस्तीसाल कहते हैं, यानी उस जुर्म का मुजरम दुनिया के किसी गोशे में हो, उस जुर्म की वजह से अगर अजाब आया तो फिर पूरी दुनिया से उनको उठा लिया जाता है। जैसा नूह अलैहिस्सलाम का अजाब आया था ना, नोएकियन फ्लड जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं, और नोएकियन फ्लड में पूरी रूए ज़मीन पर काफिर कोई नहीं रहा था, इसको अजाब इस्तीसाल कहते हैं। उम्मत मोहम्मदिया को अजाब इस्तीसाल से पनाह दी गई है। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब वहाँ पहुँचे, बीवी पहुँची,
काफ़ी मरतबा एक दूसरे को पहचानने की कोशिश की। जब मुश्किल से पहचाना, उसका नाम अराफात रख दिया गया। यार उस जगह ठहरना इतना क्या ज़रूरी हो गया, इसकी वजह क्या है? और कोई भी उससे रुकन रह जाए, फ़र्ज रह जाए, वाजिब रह जाए, कोई दम देगा, कुर्बानी देगा, जुर्माना देगा, तो उसकी कमी पूरी हो जाएगी। लेकिन अराफात में ठहरने का फ़र्ज पूरा न हुआ तो फिर आइंदा साल हज करना पड़ेगा। इसकी क्या वजह है? अल्लाह के दो प्यारों का अपनी ख़ताओं पर रोना मोती समझ के चुन लिए शान करीमी ने। कतरे जो थे मेरे अरके इन्फियाल के, कभी अपने गुनाहों पर नादिम होकर रोना भी बड़ी खूबी है। मुसलमानों कभी रात की तन्हाइयों में नालाए शबगीर का भेजे सफ़ीर, रात के तारों में अपना राजदां पैदा करे। जब रात की जुल्मत बढ़ती है, गुम हो जाते हैं परवाने, तब यार के खलवत खाने को वो रात को खोला करते हैं। वो वक्त बड़ा सुहाना होता है जब बंदा रात की तन्हाई में एक बंद कमरे में चरा बत्ती बुझी हुई है, अल्लाह को हाजिर समझ के अपने आप को हुजूर किरदगार एक मुजरिम की हैसियत से खड़ा करके अपने अमाल पर नादिम होता है। मौला करीम, मैंने जो कुछ किया है गलत किया है, मैं सच्चे दिल से तौबा करता हूँ, आइंदा ऐसा कभी नहीं करूँगा। तौबा की तारीफ भी हमारे उलमाए अकायद ने ये की है, अत तौबत हो हियन नदामत हो अला मा मज़ा मिनल मासिया मा अदमिर रजुए इलैहा माल यकीन बेअन्नहु यग़फिरुल्लाह। तौबा इस बात का नाम है जो गुनाह गुजर गए हुए हैं उनको मद्देनज़र रख के शर्मिंदगी का इजहार करे, ऐ मौला करीम मैं बहुत घटिया इंसान हूँ, जिसने ये गुनाह किए, तुमने मना किया हुआ था, मेरे जुरत भेजा करके उन कामों को फिर करने की जरूरत की है, मैं कितना बुरा इंसान हूँ, मौला करीम तौबा करता हूँ। और यकीनन अर्ज करता हूँ कि दोबारा ये काम नहीं करूँगा। फिर ये कहे बाज़ों को खैर पता नहीं तौबा मंजूर हुई है नहीं, कहा ये अहले सुन्नत का अकीदा नहीं, सच्चे दिल से तौबा करे, बेईमानी तौबा में ना करे तो रब तौबा माफ़ करने में कोई ताखीर नहीं करेगा। ये यकीन रखना चाहिए कि रब ने मेरी तौबा मंजूर कर ली है। अगर तुमने तौबा में ठगी बच्ची का काम किया है तो फिर तौबा मंजूर नहीं होगी। सच्चे दिल से तौबा करे, खुदा को तौबा माफ़ करते, तौबा कबूल करते, कभी देर ना करें। अब हम पर कितनी मेहरबानियाँ हुई, मसलन हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला, माह रमज़ान में ये पाबंदी थी कोई बंदा सोकर जागे या इशा पढ़ के फारिग हो, उसका रोज़े का वक्त शुरू हो जाता था। वो रोज़े के काम की पाबंदियाँ जो दिन के वक्त होती हैं वो उस वक्त से शुरू हो जाती थी। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला ने नमाज़े तरावीह पढ़ के आए तो बाद में अपने बीवी के साथ जोड़े का अमल कर दिया। बीवी ने मादर चाही कि मैं सो के जागी हूँ, लेकिन हज़रत उमर फारूक जलाली तबीयत के आदमी थे, उन्होंने ना माना इस बात को, तो उसके जोड़े का अमल कर दिया। लेकिन उसी वक्त नादिम हो गए सख्त कि मैंने बहुत बुरा काम किया, ये तो मना था। तहकीक हो गया कि बीवी मेरी सच्ची थी, झूठ नहीं कह रही थी। तो अब सुबह हजूर की बारगाह में हाजिर हुए, गर्दन झुकी हुई है लेकिन लगातार रो रहे हैं। सरकार फरमाते मायूब की गई, या उमर, ऐ उमर क्यों रो रहे हो, तुम्हें कौन सी चीज़ रुला रही है? अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह, रात के वक्त मुझसे ये अमल हो गया है, मैं शर्मिंदगी का इजहार करता हूँ। सरकार ने ये बात सुन ली और गर्दन नीचे कर ली, अल्लाह की बारगाह में सोच विचार करने लगे, मौला करीम क्या करें, मेरे दोस्त से ये बात हुई है जो सफ़े अव्वल का मुसलमान है और इंतहाई अजीमुल मक़दरत है और इस्लाम की तारीख ने बाद में उनको खलीफा इसानी बनाया है और उसके अदल इंसाफ की दास्तान दुनिया भर में धूम मचा रहे हैं। दोस्त भी मानते हैं, दुश्मन भी मानते हैं, और जिसको वेलफेयर स्टेट कहते हैं जिसमें बेरोज़गारी अलाउंस मिलता है और तिबी इमदाद मुफ्त होती है और बेरोज़गारी का अलाउंस भी मिलता है और तिबी इमदाद भी मुफ्त मिलती है और इलाज भी मुफ्त होते हैं, इसका बानी हज़रत उमर फारूक है। सबसे पहली मरतबा फलाही ममलकत की बुनियाद, वेलफेयर स्टेट की बुनियाद जनाब उमर ने रखी है। जो कल तक पेट भर के खाना जिनको नहीं मिलता था,
दीन पर सच्चे तरीके से अमल किया, कितना अल्लाह ने बागो बहार कर दिया। दुनिया की किसी कौम ने इस मामले में पहल नहीं की, पहल की है तो इस्लाम ने की है, जिसकी गुरबत की दास्तान मारूफ आफाक है। वाला करीम इतना मेरा करीब का दोस्त है, इतनी इसकी कुर्बानियाँ हैं, जान और माल मुझ पर खर्च किए हैं, अब इससे ये काम हो गया, क्या करें। रब्बे करीम ने कहा, ऐ मेरे यार, तेरे दोस्त से जो ख़ता हुई है ना, इसको ख़ता कहने की बजाय हम इसका जिक्र किए बगैर ही माफ़ कर देते हैं। उखिल्लकुम लैलत सियाम रफ़ज़ इला निसाएकुम हुन्न लिबासुल लकुम वअंतुम लिबासुल लहुन। जो बात उमर ने की है ना, उमर के गुनाह को गुनाह न कहने की खातिर हम इस गुनाह को गुनाहों की फहरिस्त से उड़ा देते हैं, ना आज इसको गुनाह कहते हैं ना आइंदा कभी गुनाह कहेंगे। उखिल्ला फेले माजी मजहूल है, फेले मजहूल की वजह वाजे ये है, वजह करने वाले ने जब फेले मजहूल को वजह किया, कहा फाइल के साथ कोई हमदर्दी है, उसका नाम बचाने के लिए फेले मजहूल पैसिव वाइस जो है वो ईजाद किया है, यानी हजरत उमर का नाम मजमूम पहलू में न लेने के खातर अहल्ला के बजाय उहिल्ला कहा, फेले मजहूल इस्तेमाल किया। इसका मतलब मुसलमान को आज भी उनका जिक्र करने के लिए पाकीज़ा ज़ुबान चाहिए, पाकीज़ा अंदाज़ गुफ्तगू चाहिए, पाकीज़ा सोच चाहिए, सिवाय उन अकायद के जो कुरान से साबित हैं, और कोई अपनी तरफ से उनकी तरफ मंसूब नहीं करना चाहिए। तो इस तरह एक यार की यादगार थी, अल्लाह ताला उसको फ़र्ज़ करार दिया कि और कोई चीज़ रह जाए उसका अल्टरनेटिव है, यहाँ एक जोड़ा मेरी बारगाह में शर्मिंदा होकर के रोया है। जो उनके ठहरने का वक्त है ना, उसमें इख्तलाफ है कि सुबह का वक्त था, वो ज़हवाए कुबरा का वक्त था, वो निस्फ़ुन नहार का वक्त था, वो बादल असर का वक्त था, का कोई भी वक्त था, मगर नमाज मगरब से पहले पहले का था, इसलिए नमाज मगरब वहाँ कजा करके चलनी है, है? मुझे बताओ, कुरान मजीद कहता है कि इन सलात कानत कानत मौकूता अलल मुस्लिमी अलल मोमिन किताब मौकूता, ये नमाज जो है मोमिनों पर अपने अपने वक्त पर फ़र्ज़ है। लेकिन जिस वक्त वहाँ नमाज मगरब का वक्त आया, उस वक्त अजानें हो रही हैं, आवाज़ आ रही है, मौलवी साहब कहते हैं जनाब अजान हो गई है, यहाँ जैसे नहीं होते, अजान हो गई है जी, इकामत हो गई है जी, उठो उठो नमाज पढ़े, किसी और बसरत का कोई लिहाज नहीं। वहाँ भी ये शोर मचता है कि यार नमाज का वक्त हो गया है, अजान वहाँ करीब जो आबादियाँ हैं अरफात के पहाड़ों पर आबादियाँ हैं करीब, वहाँ के लाउड स्पीकरों की आवाज़ आती है, लेकिन क्या कोई वहाँ नमाज पढ़ना चाहे, अकेले पढ़ना चाहे, कर सकता? नहीं पढ़ सकता। जमात के साथ पढ़ना चाहे, नहीं पढ़ सकता। वहाँ से चल के कहाँ जाएगा? मुजदलिफा में जाएगा। मुजदलिफा में ठहरना वाजिब है, अरफात में ठहरना फ़र्ज है। इन ये दूसरे दर्जे की बात है, वो पहले दर्जे की बात है। उसमें किसी इबादत का जिक्र है? कोई इबादत का जिक्र नहीं। मालूम हुआ यारों की अदाएं बड़ी बड़ी इबादतों में शुमार होती है। क्या बात है। अब वहाँ नबी करीम अलैहिस्सलाम गए, क़याम फरमाया और हुक्म दिया कि इसमें दो खुतबे होंगे, एक अजान होगी, लेकिन अव्वल वक्त जोर में अजान होगी, और उसके बाद दो खुतबे होंगे, और चार मुसाफिर की नमाज वहाँ पढ़ी जाती है। मुझे पहली मरतबा जब हज के लिए गया, वहाँ झगड़ा पड़ गया कि यहाँ मुकीम की नमाज़ पढ़ें या मुसाफिर की नमाज़ पढ़ें। मैं कहूँ मुसाफिर की नमाज़ पढ़ो, वो कहें नहीं जनाब, नहीं मुकीम की नमाज़ पढ़नी है, हमने तो किसी की विजय पढ़नी नहीं थी, हमने तो आज़ाद पढ़नी थी। हमने कहा भाई सारे यहाँ सब मुसाफिर जो बाहर से आए हुए हो, उन्हें आफाकी कहते हैं, जो मक्के से बाहर से आए हुए, हम सारे आफाकी हैं, या मक्के का जो मुकीम है बेशक ना पढ़े, लेकिन मुसाफिर की नमाज़ पढ़ो। इत्तेफाक से मैं बिदायतुल मुज्तहिद व निहायतुल मुक्तसिद एक मज़ाहिब अरबा की किताब है, चारों मज़हबों के वहाँ कौल नकल हैं, फ़लाँ मज़हब वाले ये कहते हैं, फ़लाँ मज़हब वाले ये कहते हैं, फ़लाँ मज़हब, लेकिन इस पर सब का इत्तेफाक है कि वहाँ में मैदान अराफात में मुसाफिर की नमाज़ पढ़ी जाए। अब जनाब मुसाफिर की नमाज तो पढ़ी जाए,
लेकिन मौलवी साहब ने खुतबा पढ़ा है, अव्वल वक्त में सिर्फ ज़ोर पढ़नी है, उसके बाद बग़ैर किसी ताखीर के दूसरी इकामत हो जानी, एक अजान और दो इकामतें, दरमियान में कोई सुन्नत नहीं पढ़नी। यार ये सुन्नत मौकदा थी, इसका तो खौफ मुआखज़ा है। सुन्नत मौकदा के मतलब अकीदा ये है, अगर वो रह जाए तो खौफ अजाब है, खौफ मुआखज़ा है, अल्लाह पूछेगा कि क्यों नहीं पढ़ी। सुन्नत ज़ायदा के अहकाम नहीं, वो नफल के दर्जे में आती है, लेकिन ये फ़र्ज़ के दूसरे दर्जे पर, वाजिब के दूसरे दर्जे पर ही आती है सुन्नत मौकदा। अब सुन्नत मौकदा भी बीच में रह गई, जो ज़ोर के बाद दो सुन्नतें पढ़ी जाती हैं वो सुन्नत मौकदा है। अब सुन्नत मौकदा भी गई, नफिल भी गए, अब असर की इकामत हो गई, एक अजान और दो इकामतें। यार ये क्या वजह है, पूरी रुए ज़मीन पर ज़ोर की अजान अलग, असर की अजान अलग, तो दोनों की इकामतें अलग अलग। अब इस जगह दोनों नमाज़ें इकट्ठी क्यों होंगी, अव्वल वक्त ज़ोर में, ऐसा नहीं कि ज़ोर के आखिरी वक्त में पढ़ो ताकि असर की इब्तदा शुमार हो जाए, नहीं, अव्वल वक्त में ज़ोर पढ़ के उसी वक्त में असर भी पढ़ो, अजान एक हो, इकामतें दो हों। यार ये कानून बीच में किसने बनाया है, जिसको कहते हैं वो कुछ नहीं कर सकता, जिसका कोई इख्तियार नहीं, ये उसने बनाया है। कुरान में तो कहीं साबित नहीं ये बात, एक अजान और दो अकामतों के साथ दो नमाजें ज़ोर के अव्वल वक्त में हों, ये किसका इख्तियार है। मा कान लिमोमिन वला मोमिनतिन इज़ा कदल्लाहु व रसूलहु अमरन अय यकून लहुमुल खियरतु मिन अमरिहिम। किसी कलमा पढ़ने वाले को और किसी ईमानदार मोमिन या मोमिना को इस बात का हक हासिल नहीं कि जिस वक्त अल्लाह उसका रसूल कोई फ़ैसला कर दे, उस फैसले के बाद उनको अपना इख्तियार हो। ये इस सिलसिले में आया था कि पहली मरतबा जनाब सैयदा ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला का निकाह जिस वक्त होने लगा हज़रत ज़ैद बिन हारसा के साथ, तो जनाब सैयदा ज़ैनब बोल पड़ी, उनका मैं इसके साथ निकाह नहीं करती। वालिदैन ने इनकार किया कि हम इसको नहीं देते। अल्लाह ने कहा अगर कलमा पढ़ते हो तो देना पड़ेगा, क्योंकि ये नबी का फैसला है। बिस्मिल्लाह, अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे। ये नबी मुस्तफ़ा का फैसला है, लड़की भी राज़ी नहीं है, लड़का माँ बाप भी राज़ी नहीं है, फिर भी निकाह करना पड़ेगा क्योंकि सरकार का फैसला है। आपको शायद याद होगा जब डेमोक्रेसी की इब्तदा एथन से हुई थी, ग्रीक से, पहला मसला ये छिड़ा था कि बालगा लड़की का निकाह उसका बाप भी नहीं कर सकता, भाई भी नहीं कर सकता, दादा भी नहीं कर सकता, वो अपनी आज़ाद मर्जी से जहाँ चाहे करे। पहला मसला जमहूरियत का ये था। इस्लाम ने कहा जमहूरियत सरकार के ताबे है, सरकार किसी जमहूरियत के ताबे नहीं है। समझ में आई बात, सरकार के इख्तियारात कितने बुलंदोबाला हैं कि ये किसी सद में नहीं आते। सरकार के इख्तियारात पर कोई पाबंदी नहीं, सारे इख्तियारात पर सरकार की रजा पाबंदी है। अब मैदान अराफात की ये बात निपटी, अब आगे चलिए। जिस शुरू शुरू में आदमी वहाँ पहुँचा, क्या वक्त है पहुँचने का, कहा अगर रात को भी वहाँ पहुँच जाए तो सुबह के कुछ हिस्से में उसका ठहरना साबित हो जाए, हज हो जाएगा। लेकिन वहाँ से जब निकलना चाहें, नमाज मगरिब की अजानें हो चुकी हैं, अब अजान की पाबंदी और नमाज की पाबंदी, इकामत की पाबंदी, कहा ये ऐसा नहीं कर सकते, सरकार ने इस पाबंदी को यहाँ से उड़ाया है, यहाँ से बाकायदा नमाज का वक्त गुजर जाएगा, सूरज डूब जाएगा, शाम हो जाएगी, अजानों की आवाज़ आ जाएगी, फिर चलेंगे। और जो जाते जाते रास्ते में नमाज का वक्त है, अगर बाकी कोई पढ़ना चाहे नहीं पढ़ सकता, नमाज मगरब का वक्त निकल जाए, इशा के अव्वल वक्त में चल करके एक ही अजान और एक ही इकामत से दो नमाजें होंगी, मगरब भी होगी, इशा भी होगी, अजान एक ही होगी और इकामत भी एक ही होगी, एक इकामत और एक
अजान के साथ दो नमाजें, ये किसने किया? कुरान ने किया? कुरान में तो इसका कोई जिक्र नहीं है। इसका मतलब ये है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम के जो हकूक़ कानून साजी हैं उन पर किसी तरह की कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, वो आज़ाद हैं। सरकार जो फैसला कर रहे हैं, मा आताकुम रसूल फ़खुज़ू हो व मा नहाकुम अन्हु फ़ंतहू। आले सुन्नत का ये अकीदा है कि जिसकी कोई भी डिस्क्रिशनरी पावर है सरकार के फैसले के लिए के मुकाबले में नहीं इस्तेमाल हो सकती, ना कोई कानून आड़े आ सकता है। आपकी जमहूरियतों में ये सिलसिला है कि जब कोई कानून बनता है तो पहले उसका मुसवदा तैयार होता है, बिल पेश होता है जाके पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट तीन खानदगियों के साथ उसको पढ़ती है, उसको पढ़ने के बाद लीगल एडवाइज़र उनको एडवाइस करते हैं, अपोजिशन जो क्रिटिसाइज करती है वो क्रिटिसाइज करती है, और जो उस पर फंडामेंटल लॉ है वो और प्रिंसिपल लॉ है, डायरेक्टिव प्रिंसिपल है, उन सब को चेक किया जाता है। अगर किसी पर भी वो पूरे न उतरे तो नया बिल तैयार होगा, नई मरतबा बिल पेश होगा, और फिर फैसले के लिए वो सहूलतें वो होंगी जो पहले जिक्र हो चुकी हैं। मगर नबी पाक अलैहिस्सलाम के सामने से कोई बात गुजरी जा रही है, सरकार देख रहे हैं, सरकार ने उसको कड़ी निगाहों से नहीं देखा, यानी नफरत की निगाह से नहीं देखा। सरकार की निगाह भी कानून साज है। सरकार के सामने कोई काम हुआ है, इसका नाम है हदीस तकरीरी। ये कहीं मौलवियों के सामने पेश होगी? किसी को राय देने का हक होगा? सरकार ने कोई काम किया है अगर उसमें एहतमाली खसूसियत नहीं है, यानी सरकार की स्पेशलिटी की पॉसिबिलिटी नहीं है कि ये सरकार के साथ मखसूस है। जैसे सरकार ने नौ बीवियाँ की हैं, अब किसी को नौ बीवियाँ करने की इजाज़त नहीं क्योंकि ये सरकार की स्पेशलिटी है। या सरकार को सैयदा आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा को लेके एक मैदान में दौड़े, अब किसी मुसलमान को ये राइट नहीं है कि बीवियों को लेकर मैदानों में दौड़े क्योंकि वो सरकार की स्पेशलिटी है। सरकार ने कोई काम किया है, एहतमाले खसूसियत नहीं है, तो वो भी नबी पाक की हदीस है। कोई असम्बली, कोई चारा साज इदारा, कोई कानून साज इदारा उस पर तनकीदी जुमले नहीं बोल सकता, ना उसको फकरी डिसाइज कर सकता है, ना उसमें कोई तरमीम हो सकती है। अगर ये सवाल उठ जाए कि सबसे ज़्यादा बाख्तियार इदारा किसी मुल्क का कौन सा है, उसका जवाब ये है जिसके फैसले पर कोई पिटीशन दाखिल ना हो सके, रिवीजन दाखिल ना हो सके, इम्प्यूनमेंट दाखिल ना हो सके, वो उस मुल्क का सबसे बाख्तियार अदारा है। आज अगर मुल्क और कौम में लोगों ने अदालतों को मजाक बना लिया है तो ये बुराई है, इसको जारी नहीं रहना चाहिए। अदालतों का तकद्दस इस्लाम ने शुमार किया है और बताया है जिसके हकूक फायक हैं उसका अगर फैसला हो तो दूसरा उसमें दखल नहीं दे सकता। तो सरकार के मरतबे के बारे में दरियाफ्त करते वक्त ये बात जाननी होगी, जब कुल रुए ज़मीन पर बिल पेश होते हैं, तीन खानदगियों से पढ़े जाते हैं, तनकीद करने वाले तनकीद करते हैं, और डायरेक्टर प्रिंसिपल्स और प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी और फंडामेंटल लॉ के उसूलों पर उन्हें परखा जाता है, तो फिर क्या हजूर के फैसले के बारे में इस तरह की प्रोसीजर होगी का नहीं होगी? क्या सुप्रीम कोर्ट में इस बारे में कोई फैसला हो सकता? हत्ता के जमहूरियत में ये बात भी मौजूद है, अगर तीन खानदगियों से पढ़ा जा चुका हो, लीगल एडवाइज़र एडवाइस कर चुके हों, अपोजिशन तनकीद कर चुकी हो, फैसला हो गया हो, लेकिन बाद में कोई कानूनदान ऐसा हो जो ये साबित कर सके कि ये कानून जो है ये डायरेक्टर प्रिंसिपल्स के खिलाफ बना है या फंडामेंटल लॉ के खिलाफ बना है या प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसी के खिलाफ बना है, सुप्रीम कोर्ट में उसको चैलेंज कर सकता है। वाँ वाँ। सुप्रीम कोर्ट उसको चेक करने का पाबंद है। अगर सुप्रीम कोर्ट के सामने ये बात साबित हो जाए तो असम्बली का फैसला कैंसिल हो जाएगा। कितना मरतबा है किसी सुप्रीम कोर्ट का, मगर दुनिया भर के सुप्रीम कोर्ट सारे इकट्ठे होकर एक हो जाए, सरकार की निगाहों से जो बात गुजरी है सरकार ने उस पर एतराज़ नहीं किया। वह निगाह मुस्तफ़ा तेरी कानूनी बालादस्सी पर कुर्बान, तेरा कोर्ट सबसे ज़्यादा बाख्तियार है, जो तेरा फैसला है वो कहीं चैलेंज नहीं होता। अच्छा, जिस वक्त अराफात से निकले कहाँ आ गए? मुज़दलिफा में आ गए। मुज़दलिफा के लिए लफ्ज़ जमा फिका में इस्तेमाल होता है, उसका माना भी इकट्ठा होना है, मुज़दलिफा के माना भी इज्तिमा है। आए एक अजान और एक इकामत के साथ
दोनों नमाजें पढ़ी हैं। अंधेरे में सुबह की नमाज पढ़ना इमाम अबू हनीफा के नज़दीक मकरूह तहरीबा है, लेकिन मुज़दलिफा की सुबह को वो कहते हैं कि यहाँ सुबह तक, सुबह की सफ़ेदी तक इंतज़ार करना मकरूह है, अंधेरे में ही पढ़नी पड़ेगी सुबह। ऐ इमाम अबू हनीफा, मैं आप की बारगाह इल्म पना में अर्ज़ करता हूँ कि आप इरशाद फरमाइए कि आपके नज़दीक ये मुत्तफ़िका बात है कि अंधेरे में सुबह पढ़नी जो है मकरूह है, अब यहाँ क्यों? उनका मैं हुज़ूर का गुलाम हूँ, मेरी कानून साजी उनके नीचे है, मेरी कानून साजी उनको चैलेंज नहीं कर सकती। आप पहुँचे हैं मैदान अराफात, मैदान मीना में, जनाब मीना में आके आप कहते हैं बुज़ुर्गों के उर्स बनाते हो, हर साल बनाते हो, यार ये ऐसे उर्स हैं कि ज़िंदगी में एक मरतबा हर एक पर फ़र्ज है जिसको अल्लाह ने तौफीक दी है। आकिल हो, बालिग हो, मुसलमान हो, आज़ाद हो, ये उसके लिए आने जाने के वसाइल उसके पास मौजूद हों, वापसी तक उसके ख़ानदान को जो ज़रूरियात पेश आ सकती हैं उन सब का बंदोबस्त उसके पास मौजूद हो, तो उस वक्त उस वक्त फ़र्ज है। अब रह जाती है बात कि ये समझना कि ज़िंदगी में हर साल फ़र्ज है या ज़िंदगी में एक मरतबा फ़र्ज है। इसके जवाब में इस आयत का शान नज़ूल कि ला तसअलु अल अशिया इन तुब्दा लकुम तसौकुम, मोमिनो, ये सूरह मुईदा में है, मोमिनो ऐसी चीज़ों के बारे में सवाल मत करो कि अगर वो ज़ाहिर की जाएँ तो तुम्हें बुरी लगें। अकरा बिन हाबिस एक सहाबी हैं, जब ये हज की फर्जियत का लिल्लाह अलन्नास हिज्जुल बैत मन इस्तता अलैहि सबीला, जब ये हुक्म हुआ कि अल्लाह के लिए हर उस मोमिन पर हज फ़र्ज है जिसके पास आने जाने के और सेहत के लिहाज से मुकम्मल वसाइल हों और बाल बच्चे के लिए गुजर गुजारा उसका ठीक ठाक हो, उस पर फ़र्ज है। एक सहाबी जिनका नाम अकरा बिन हाबिस है, खड़े हुए अर्ज़ करते हैं या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर साल फ़र्ज है? सरकार ने आपका चेहरा मार्ग दूसरी तरफ कर लिया, क्योंकि आपका मिजाज ये था मेरी उम्मत पर ज़्यादा बोझ न पड़े, काम भी सख्त सख्त करवाने हैं लेकिन करवाने ऐसे तरीके से हैं कि मोमिन आसानी से उन कामों को कर गुजरे। जब सहाबी इधर आ गए, आके फिर पूछ दे या रसूल हर साल फ़र्ज है? सरकार इधर मुँह मोड़े, तीसरी मरतबा इधर फिर आ गए, क्या या रसूल हर साल आज फ़र्ज है? आप अगर मैं हाँ कह देता हर साल फ़र्ज हो जाता। मुसलमानों या आले सुन्नत का अकीदा है कि सरकार बाख्तियार हैं, बेख्तियार और मजबूर महज का नाम नहीं है। आज के पूरी ज़िंदगी में एक मरतबा फ़र्ज होने या पूरी ज़िंदगी की फर्जियत को काट के एक मरतबा पर इक्तफा कर लेना, ये इख्तियार की बात है, बेख्तियारी की बात है? इख्तियार की बात है। सरकार की ना और हाँ में एक फ़ैसले का इंतज़ार है, रब का वही फैसला हुआ जो सरकार ने कहा नहीं हर साल फ़र्ज नहीं, ज़िंदगी में एक मरतबा फ़र्ज है। तो अब बताओ जिस हज लौट लौट के आएगा, उलमा बयान करेंगे कि ज़िंदगी में एक मरतबा फ़र्ज है, बाकी मरतबा करे तो कार्य खैर है, नेकी का काम है, सुन्नत है, अच्छा है, लेकिन ज़रूरी नहीं है। और अब जो इस वक्त फैशन बन गया है, भाई सीमा कहती है उस बेगो ने 5 हज कर लिए तो मैं उसी से 4 हजों पे बैठी हुई हूँ, मुझे भी मेरे भी 5 करो। तो इस तरह कंपटीशन जो हजों की है ना, रसलिंग, मस्जिदों में मक्खियाँ बिन बिना रही हैं, आले सुन्नत और जमात के मदरसों में टूटी हुई चटाइयाँ, फटे हुए कपड़े, ये उनको दो ताकि दीन वो पढ़े और पढ़ाएँ और दीन तरक्की करे। अगर 4 मरतबा के बजाय 6 मरतबा दो करके आ जाए तो क्या हो जाएगा? फ़र्ज तो अदा हो गया, एक मरतबा करे, सरकार ने फरमाया फ़र्ज एक मरतबा है। ये बार बार जाने, ये मैं उमरा करन गई छा, नमाजा पढ़नी कोई नहीं तो उमरा कैसे करने गई छा? असल में दुनिया भर की फैशन की चीज़ जो कहीं नहीं मिलती मदीने शरीफ में मिलती है। लपाका एक कपड़ा है जो अमेरिका में एक जानवर है उसकी ऊन से वो बनता है। दुनिया का कोई कपड़ा उतना महंगा नहीं है जितना लपाका, और वो औरतों के लिए इस्तेमाल होता है। औरतें वहाँ से लपाका ख़रीदने के लिए जाते हैं,
दुनिया भर की कॉस्मेटिक्स जो है कहीं नहीं मिलती, वो वहाँ मिलती हैं, जाके वो खरीद के ले आते हैं। अरकान की अदायगी का पता ही नहीं, उम्रा होता कैसे है, करते कैसे हैं। तब ये जो फैशन बन गया है पाकिस्तान जुलियाँ तो उम्रा करी गए ऐसा उसरा तो मुड़ियों भी उसरा ऐसा उसका मतलब है पाकिस्तान गशा उतर गई तूड़ी लाई छा ये चीज़ा उतु लभनिया वो जड़िया कदा भी अज कर उम्रा करनी है या वो भी तैयारी कर। तो मुसलमानों इखलास अमल मांग नियागा ने कोहन से शाहां चे अजब गरबा नवाजंद गदारा। मुसलमानों अपने अमल को इखलास पर मबनी रखो। मौला मुर्ता किसी से दंगल लड़ रहे हैं, वो लड़ाई के दौरान ये जहाद का दंगल है, ऐसे आम शौकिया दंगल नहीं है, नीचे गिराया हुआ है। जब तलवार निकाली मारने के लिए उसने मुंह पे थूक दिया, आप छाती पर से उतर आए, उन्होंने कहा आप मारने का वक्त था मारा क्यों नहीं। उन्होंने कहा पहले मैं लड़ रहा था खुदा की रजा के लिए, अब जब तुमने थूका है ना तो मुझे गजब आ गया कि ऐसे बेईमान को मार डालना चाहिए। अब अगर मैं तुम्हें मारता तो ये नफ्स की रजा के लिए मारता, तो मैं मुसलमान हूँ, खुदा की रजा के लिए कोई काम करना पसंद करता हूँ, नफ्स के राजीनामे के लिए कोई काम करना पसंद नहीं करता। हज पर जाते हो तो भी इस बात का लिहाज रखो, मैंने अल्लाह की रजा के लिए कितना सफ़र किया है, अपनी ख्वाहिशात नफ्स के लिए कितने सफ़र किए हैं। अब जिस वक्त आ गए मीना में या कुर्बानी का सिलसिला शुरू हुआ, अब पता चलता है कि अल्लाह अपने दोस्तों की यादों को किसी न किसी तरीके से ज़िंदा रखता है। ये कुर्बानी का मामला हुआ कब? हज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की विलादत से कोई 4000 बरस से भी पहले का ज़माना है। लेकिन मोहब्बत की आदत है, मोहब्बत अपने दोस्तों की यादगारों को मिटने नहीं देती। उस वक्त में बहुत कम उम्र सा था, एफए का इम्तहान दिया, उसमें एक सर जेम जेन्स एक घोड़े का जिक्र किया, लकड़ी का एक घोड़ा है जो वुडन है, रफ सा है, बेडौल है, बच्चा उससे खेला करता था, बच्चा मर गया है, माँ ने लेकर के वो घोड़ा अपनी कारनस पर रख लिया है। कोई आके कहता है ये घोड़ा बेचती नहीं है, उन्होंने कहा नहीं बेचती, उन्होंने कहा ये ज़्यादा से ज़्यादा मार्केट से 8 आने का मिलता है, मुझसे तो 100 पाउंड ले ले। वो कहते हैं जिस दुनिया में तू खड़ा है ना ये उस दुनिया का घोड़ा नहीं, ये वाडा वैल्यूज़ का घोड़ा है, तू नहीं समझता ये क्या चीज़ है, अगर एक बादशाह भी दे तो ये लकड़ी का घोड़ा मैंने दूँ, ये मेरे बेटे की यादगार है। रब कहता है दुनिया इधर की उधर हो जाए, हुकूमतें उलट पुलट हो जाएँ, खाकसार उठ करके शहनशाह बन जाएँ और गरीब होकर सौकार बन जाएँ, भीख मांगने वाले हुक्मरान हो जाएं, कुछ हो जाए, मगर मैं अपने यादों के यारों की यादों को ज़िंदा रखूँगा। कैसी खूबसूरत यादगार थी, जिस आदमी ने रज़ाए इलाही के लिए आग में छलांग कभी लगाई थी, दुनिया खड़ी थी, आग में छलांग लगाने वाला एक था, तमाशाई कुल दुनिया थी, आग के शोले आसमानों से बात कर रहे थे, और मील भर की बुलंदी से अगर कोई परिंदा गुजरता इत्तेफाक से तो कबाब होके नीचे गिर जाता, उसके अंदर छलांग लगानी थी। अब उन्होंने कहा एक बात है इब्राहिम, अगर बाज आ जाओ तो जान बच सकती है। कहा नहीं, नमक छिड़को नमक छिड़को, मज़ा इसमें ही आता है, खुदा शाहिद नहीं हाजत मेरे ज़ख्मों को मरहम की। ये मरहम लगाने से ये ज़ख्म मुतमईन नहीं होते, नमक छिड़कने से होते हैं। कल जो कुछ करना है, मैं खुदा का रसूल हूँ, मेरा नाम इब्राहिम है, दुनिया कभी मेरी इन कुर्बानियों को याद करेगी। आपको आग में फेंका गया, आप उस आग में फेंके जाने को आपने देख लिया, वो कैसे हो रही है, ये बात इंशाल्लाह कुर्बानी वाली ईद के करीब चल करके ये सारे वाक़यात आपके गोश गुजार करेंगे। जिस वक्त रब्बी करीम ने उनको आलम ख्वाब में दिखाया कि तुम अपने बेटे इस्माइल को ज़िबा कर रहे हो, कहा जिसने मुझे ख्वाब में दिखा, मैं ऐसा आम आदमी तो नहीं हूँ ना, अंबिया अलैहिस्सलाम के ख्वाब वही इलाही होते हैं, ये अकीदा है अहले सुन्नत वल जमात का, अंबिया अलैहिस्सलाम के ख्वाब वे ये इलाही होते हैं। मिर्ज़ा जी के कई जागते हुए वही जो वो झूठी निकली हैं, सोते में उनके वही के तो क्या क्या एतबार है। अर्ज़ इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सोते में देखा कि अपने बेटे की हलक पर छुरी रखी हुई है, कहा मौला करीम अगर मेरे
बेटा ज़िबा करने से तेरी खुशी है, तो मैं करने के लिए तैयार। क्या वो वक्त हुआ होगा जब 100 बरस की उम्र के बाद अल्लाह ने बेटा दिया है? एक तबके ने कहा 80 बरस आपकी उम्र हो चुकी थी। यार 80 बरस की उम्र में भी बेटा मामूली चीज़ नहीं होती, वो बाप की समझो बैसाखी है, उसके सहारे पर चलता है, अक्काजात है। बैसाखी को अक्काज कहते हैं अरबी में, अक्काजात, वो उसकी बैसाखियाँ उनके सहारे पर चलता है। अब उस वक्त में बेटे को कुर्बान करना, शैतान ने अपना जोर लगाया, जाकर के माई हाजरा सलामुल्लाह अलैहा से कहा कि ये तेरा बेटा पता है कहाँ ले जा रहा है? उनका मुझे नहीं पता कहाँ ले जा रहा है। कहा कहीं जा रहे हैं बाप है। यही वजह है कि किडनैप और एबडक्शन कानून में आता है कि जो छोटे बच्चे को बहला फुसला के, मिठाइयाँ दे के, कोई पैसे दे के, कोई लालच दे के साथ ले जाए, और किसी खिलौने का बहाना दे के, किसी मेले पर ले जाने के बहाना दे के ले जाए, तो उसके ख़िलाफ़ एबडक्शन होगी। ये किडनैप के बराबर का जुर्म है। लेकिन अगर बाप ले जाए, माँ ले जाए, कानून कहते हैं एबडक्शन उसके खिलाफ स्टैंड नहीं करती। जैसे यहाँ होता है ना, बाप के ज़िम्मे आ जाता है कि बाप बच्चों को चोरी ले गया, या उसके खिलाफ जब कानून इस्तेमाल कर दे बहुत दिल को चोट लगती है। कानून ऐसा अंधा नहीं होना चाहिए जो इंसानी एहसासात का इनकार करे। बाप के मतलब ये समझना कि वो चोरी ले गया, बाप का इश्तेकाक है, बच्चे को आमने सामने भी ले जा सकता है, चोरी भी ले जा सकता है, उसके खिलाफ अबडक्शन खुद जो अंग्रेज़ी कानून लिखा गया उसके अंदर मौजूद है कि अबडक्शन बाप के खिलाफ स्टैंड नहीं करती। माँ के मतलब बाप कहता है बच्चे मैंने यहाँ रखे, माँ चोरी ले गई है, उसके खिलाफ एबडक्शन का केस फाइल करने जाता है। थाने वाले कहते हैं माँ के खिलाफ एबडक्शन स्टैंड नहीं करती, ये ला उस पर लाई नहीं करता। समझो बात, शैतान ने जाके इस एबडक्शन का केस बनाना चाहा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम तेरे बच्चे को जरूर पहचाने के लिए ले जा रहे हैं। उनका क्या जरूर, उनका वो ज़िबा करना चाहते। उनका वो अल्लाह के पैगंबर है, बच्चे को क्यों ज़िबा करेंगे? कहा उसे गलत फहमी है कि अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है। उनका अगर अल्लाह ने हुक्म दिया तो नबी को गलत फहमी नहीं होती। फिर मैं मरने पर तो था राजी, कजा के हाथ क्या आया। वक्त इख्तिताम पज़ीर हुआ, मैं बयान को ख़त्म करता हूँ। इंशाल्लाह ये कुर्बानी की ईद से पहले पहले जो अय्याम हैं आज के अहकाम इंशाल्लाह इसमें बयान करेंगे। अल्लाह ताला मेरा और आपका खात्मा सच्चे दीन पर करे। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।